हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल। ये मेरा रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग का जो क्वेश्चन है, 1000 टेक्निकल क्वेश्चन का सीरीज है, जिसका ये थर्ड पार्ट है। ठीक है। ये जो क्वेश्चन है आपको डीएमआरसी, एमईएस, भेल, गेल, जेटीओ, एनटीपीसी और ऑल टेक्निकल एग्जाम में ये क्वेश्चन सब पूछे जाते हैं, रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग के जितने भी टेक्निकल एग्जाम होते हैं। तो चलिए अपने लोग पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, एक वेंच वॉइस को निम्न से विशिष्ट किया जाता है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा जबरे की चौरस से। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, वेंच वॉइस के स्पिंडल पर कौन सी थ्रेड कटी होती है? तो वेंच वॉइस के स्पिंडल पर स्क्वायर थ्रेड कटी होती है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगले क्वेश्चन है, वेंच वॉइस की बॉडी निम्न धातु की बनी होती है। तो वेंच वॉइस की जो बॉडी है वो कास्ट आयरन की बनी होती है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, पेचकस की ब्लेड निम्न धातु की बनी होती है। तो पेचकस की जो ब्लेड है वो कार्बन स्टील की बनी होती है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, वॉइस का साइज लिया जाता है। तो वॉइस का जो साइज लिया जाता है उसके जौ के चौरस से ली जाती है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, उसके जौ की चौरस से ली जाती है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, फ्लेयरिंग टूल का भाग है। फ्लेयरिंग टूल का भाग है, फ्लेयरिंग टूल का भाग होता है, फ्लेयरिंग ब्लॉक होता है और यॉक होता है। इसका ऑप्शन नंबर डी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, रेफ्रिजरेशन में गैसकेट में छिद्र करने के लिए प्रयुक्त टूल है। तो ये जो टूल है वो आपका हो जाएगा पिचिंग। ये जो टूल है पंच सेट है। ठीक है, पंच सेट से गैसकेट में छिद्र किया जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, रेफ्रिजरेशन में प्रयुक्त ट्यूब को किसी स्थान से बंद करने के लिए प्रयुक्त है। यानी कि पूछ रहा है, रेफ्रिजरेशन में जो ट्यूब होता है उसको किसी स्थान से बंद करने के लिए प्रयुक्त है। तो इसके लिए प्रयुक्त है पिचिंग टूल। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन ये है, रेफ्रिजरेशन में प्रयुक्त गैसों के धनात्मक प्रेशर को मापने के लिए प्रयुक्त टूल है। तो इसके लिए कौन है? प्रेशर गेज। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, गैस नलिका गैस नलिका में प्रवाहित गैस को अन्य नलिकाओं में विभाजित करने एवं अन्य स्थान पर स्थानांतरित करने के लिए प्रयुक्त टूल है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गैस मैग्नीफोल्ट। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, आरी का वह भाग जिस पर दांत नहीं होता है वह हील कहलाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते। तो अगले क्वेश्चन में यह है, ट्यूब कटर का कटिंग ब्लेड बना होता है। तो ट्यूब कटर का जो कटिंग ब्लेड है वो बना होता है आपको हाई कार्बन स्टील का। हाई कार्बन स्टील, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन ये है कि पियर्सिंग प्लायर का प्रयोग होता है। पियर्सिंग प्लायर का प्रयोग होता है ट्यूब में छेद करके गैस का रिसाव करने के लिए। यानी ट्यूब में छेद करके गैस को लीक करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, इंसुलेटेड कम्युनिकेशन प्लायर के लिए सावधानी रखेंगे कि ऑप्शन नंबर ए, हथौड़े के रूप में प्रयोग नहीं करेंगे। ऑप्शन नंबर बी, ऊंची स्थान से नीचे नहीं फेंकेंगे। ऑप्शन नंबर सी, समय समय पर तेल डालेंगे। ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त में से सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त। इस वीडियो में इतना ही। अब एक नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। थैंक यू फॉर वाचिंग दिस माय वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। इसी तरह के वीडियो से अपडेट रहने के लिए नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबाइए।